हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। दोस्तों, मैं अपनी चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं इस टाइम प्रेजेंट टाइम में जीएसटी इंस्पेक्टर के पद पर कार्यरत हूं और मेरा देखिए एसएससी सीजीएल 2018 के द्वारा एमईए में भी सिलेक्शन हुआ है। दोस्तों, सीएचएसएल 2018 टाइपिंग टेस्ट अभी तक नहीं आया, कब आ सकता है दोस्तों? एसएससी सीएचएसएल 2019 टीयर 2 रिजल्ट वो भी अभी तक नहीं आया है। स्लोवेस्ट कमीशन के द्वारा अभी तक कोई भी जारी नहीं किया गया है नोटिस। और दोस्तों, मैं आपको एक रिकॉर्डिंग सुनाने वाला हूं जो कि एमटीएस से भी रिलेटेड है और आपके सीएचएसएल भी रिलेटेड है। दोस्तों, एमटीएस में उसमें पहले बात की गई है, उसके बाद लास्ट में सीएचएसएल की भी बात की गई है। दोस्तों, तो पूरी रिकॉर्डिंग सुनिएगा और पूरी वीडियो देखिएगा दोस्तों। और सीएचएसएल 2020 एग्ज़ाम डेट के बारे में भी बात करने वाले हैं। दोस्तों, मैं सबसे पहले आपकी एग्ज़ाम डेट के बारे में बात करता हूँ। उससे पहले दोस्तों, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबाना, वीडियो को लाइक करना, क्योंकि आपकी एग्जाम की स्ट्रेटजी सभी चीज़ें मैं इस चैनल पे उपलब्ध कराऊंगा। और दोस्तों, मैंने कैसे एग्जाम क्रैक किया और मैं अपने बारे में सभी चीज़ें आपको बताऊंगा। और आपकी करंट अफेयर्स और आपकी जो भी प्रिपरेशन है वो भी मैं जल्द ही इस चैनल पे स्टार्ट करवाने वाला हूँ। दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। एसएससी का एग्ज़ाम कब हो सकता है दोस्तों, सीएचएसएल का एग्ज़ाम कब हो सकता है? तो मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ दोस्तों कि सीएचएसएल का एग्ज़ाम आपके अगस्त में हो सकता है। कब हो सकता है? आपके अगस्त में हो सकता है दोस्तों। और सीएचएसएल की तैयारी आप लोग करते रहें, एग्ज़ाम से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ना दोस्तों, रिजल्ट आना चाहिए। तो रिजल्ट तो देखिए कब आता है, 2021 का तो मुझे लगता है कि 2020 का 2028 में आएगा जाके, कोई भरोसा नहीं। बट आप लोगों को डिमोटिवेट नहीं होना है, आप लोगों को लगातार तैयारी करनी है। और आप लोगों को अभी अगर जिसकी प्रिपरेशन कंप्लीट हो चुकी है दोस्तों, उसको लगातार मॉक टेस्ट देने, मैं मॉक टेस्ट पे भी वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। अब टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, मैं रिकॉर्डिंग सुनाने जा रहा हूँ, आप लोग पहले रिकॉर्डिंग सुन लीजिए, उसके बाद में पूरी डिटेल से बात करेंगे कि क्या कब हो सकता है दोस्तों। हेलो। नमस्कार सर। नमस्कार जी। सर बोले, एमटीएस का डोजियर से डिपार्टमेंट को फॉरवर्ड हुआ है क्या? हाँ, एमटीएस का डोजियर जो क्लियर है वो जा रहा है। हाँ सर। हम्म। जैसे सर वहाँ का तो बंगाल वाला तो ज्वाइनिंग का भी प्रोसेस भी शुरू कर दिया है, हम लोगों का भी कुछ अरे तो उसमें क्या है, उनके थोड़े से रहते हैं, 100 150 डोजियर हैं उनके। हाँ सर, है 800 के करीब है यहाँ तो। फिर भी सर जिसका क्लियर है, जिसका डिपार्टमेंट लोकेशन हो गया सर, उन लोगों का तो डोजियर डिपार्टमेंट को भेजा जा रहा होगा ना? हाँ, भेज रहे हैं, भेज रहे हैं। कब तक सर नॉमिनेशन लिस्ट आ जाएगी? अब नॉमिनेशन तो डिपार्टमेंट के थ्रू आता है, जब वो बोलेंगे कि नॉमिनेशन डल गया है तब आ जाएगा। पूरा डोजियर यहाँ से फॉरवर्ड हो जाएगा तब वहाँ से मतलब क्लियर हो? हाँ हाँ। फिर भी सर आपके यहाँ से जा रहा है डोजियर, थोड़ा बहुत ही रह गया, चला गया डोजियर यहाँ से। सर तो ये सोच सकते हैं कि 15-20 दिन में नॉमिनेशन लिस्ट आ जाएगी? नहीं, ये हम नहीं करते हैं, वो डिपार्टमेंट करता है। सर यही तो पूछना था कि वहाँ पर डिपार्टमेंट को चला जाएगा डोजियर, तो फिर डोजियर चला गया भाई, मैं बता तो रहा हूँ, 100-200 जो रह गए हैं वो और चले जाएंगे, बाकी सब चला गया डोजियर। ठीक है सर, थैंक यू। सर एक बात और है सर, हाँ, सीएचएसएल 2019 वाली का सर डिस्क्रिप्टिव का रिजल्ट कब तक आएगा सर? इसका भी टाइम लगेगा। कॉपी सर चेक हुआ है कि नहीं हुआ? ये तरीके से कॉपी चेंज नहीं हुआ है। फिर भी सर जून जुलाई तक आ जाएगा? कुछ नहीं कह सकते। ठीक है, थैंक यू। तो दोस्तों देखिए, आप लोगों ने रिकॉर्डिंग सुनी होगी, उसमें साफ साफ बताया जा रहा है कि मतलब कोई प्रोग्रेस ही नहीं है, अभी तक उनको पता ही नहीं कि रिजल्ट कब आएगा। बट दोस्तों, बड़े बड़े टीचर्स हैं जैसे वो बता रहे हैं कि 30 जून तक आपका रिजल्ट आ सकता है। अगर आपके 30 जून तक नहीं आया तो जुलाई के लास्ट तक, मतलब इन 2 महीनों में आपका रिजल्ट दोस्तों आ जाएगा। और मेरा मानना है कि जहाँ आप लोगों ने इतने साल वेट किया है वहाँ आप लोग 2 महीने और वेट कर सकते हैं दोस्तों। मैंने भी 2017-2016 में एग्ज़ाम की प्रिपरेशन स्टार्ट की थी और आप लोग जानते हैं 2018 में कितनी प्रॉब्लम आई। बट मैंने अभी जॉब पाड़ ली है एमईए की। और दोस्तों, मैंने 2017 में जीएसटी इंस्पेक्टर की पोस्ट पाई थी। और देखिए, आप लोगों को मोटिवेट रहना है, आप लोगों को देखिए अभी नहीं मिलेगी, 1-2 साल बाद मिलेगी, बट जॉब मिलेगी, माता पिता का सपना पूरा होगा। मैं देखता हूँ, मेरे एक फ्रेंड था, उसने सुसाइड कर ली। दोस्तों देखिए, बहुत दुख होता है ये सब चीज़ें सुनकर। बट आपको कभी भी मतलब ऐसे कदम नहीं उठाने चाहिए जिससे अपने माता पिता का सब कुछ लूट जाए। वो आप जो है उनके सब कुछ हैं दोस्तों।
और दोस्तों मैं अभिनय सर और मैं बड़े बड़े टीचर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर रिजल्ट नहीं आता 1-2 महीनों में तो आप लोग सर कैंपेन कीजिए। और इस बार जो CHSL टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट हुआ था उसमें कोई भी बड़ा टीचर नहीं बोला था। सपोज दैट जैसे गगन सर, अभिनय सर, रेमो सर, कोई भी नहीं बोला था। बट अभी छोटे छोटे टीचर्स ने जैसे करवा दिया था आपका SSC CHSL टाइपिंग टेस्ट। और जब बड़े बड़े टीचर्स बोलते हैं जिनके 4-4 5-5 मिलियन सब्सक्राइबर हैं दोस्तों, तो ये वीडियो आगे तक न्यूज़ में पहुंचती है। जब न्यूज़ में पहुंचती है तो ये वीडियो आगे तक बढ़ जाती है दोस्तों, तो आपका रिजल्ट आने के ज़्यादा चांसेस होंगे। तो ये वीडियो आप लोग शेयर कीजिए गगन सर तक, अभिनय सर तक, कि उन तक ये वीडियो पहुँचे। और मैं उनसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूँ दोस्तों कि सर जल्द से जल्द एग्ज़ाम करवा दीजिए दोस्त, प्लीज़ सर, क्योंकि ये एग्ज़ाम एक रिजल्ट की बात नहीं है, ये एक ज़िंदगी का सवाल है। इससे बहुत लोगों के सपने पूर्ण हो सकते हैं दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों। और मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि डिमोटिवेट नहीं होना है। आपका रिजल्ट 30 जून तक आ जाएगा। अगर 30 जून में नहीं आया तो जुलाई तक तो पक्का आ जाएगा, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा डिले हुआ तो फिर तो बड़ा कुछ करना ही पड़ेगा हम लोगों को दोस्तों। धन्यवाद।